गाइस, ये देखिए नॉडी क्या कर रहा है। इसको बैलून मिल गया है कुओं का और ये बच्चों का बैलून लेके खेलता है। बहुत अच्छे से खेलता है। उसको इतने से प्यार से पकड़ेगा ना उसको कि फूटे नहीं। देखिए इतने अच्छे से पकड़ रहा है बैलून और आराम से अपने बिस्तरे के अंदर खेल रहा है। और इसी में अब ये पा के आ गया है और आके बेड पे बैठ गया। ये देखिए बहुत बदमाशी करता है ये नॉडी मेरा। देखिए कितने अच्छे से बैठ गया है और अब बॉल से इसको खेलेगा। दिख रही है बिस्तरे पे पूरा बैठ के, मतलब बिस्तरा भी इसी का रहता है, मतलब सब गंदा कर देता है। अपना बिस्तरा छोड़ के वहाँ से ये आ गया है अपने बिस्तरे से कंबल पे और बहुत बदमाशी करता है।